Hello friends, good afternoon, good morning, good evening, whenever you are seeing this video. So, welcome to our YouTube channel, eLearners Edu, and this is Shranshu Mishra. Today, we are going to start a new series of spoken English. So, first of all, I would like to ask you, what is spoken English? So, spoken English is nothing but speaking English, trying to converse with all in English, write in English, means all about English. So you have seen many videos, you would have read many books, textbooks, but you are unable to speak English. So I'm going to teach you the spoken English. This is J1. I'm going to start it from basic, that you would able to understand English, you would be able to write English, you would able to speak English confidently. So video is going to be very useful, so do not skip the video, and also share the videos with those friends who are interested to learn English, who are trying to learn English. So first of all, this is spoken English day 1. Now, spoken English mein aata kya hai? Spoken English mein, first of all, it is divided in 4 parts. 4 parts mein divided hai spoken English. First is reading. Ab reading to aapko aa jata hai. Rahi baat writing ki, writing bhi aapko aa jata hai. And listening, the easiest work is to listen. ये 3 factors आपको जब अच्छे से आते हैं, but जब बात speaking की होती है, you are not able to speak in English. This is the problem. This is the major problem that everyone is facing. So, in this video, we are going to make you, not in this video, but the upcoming videos of spoken English, we are going to make you capable to speak confidently in English. So, speaking, how to improve this speaking? So, speaking, first of all, if we are speaking with someone, we don't have enough words to converse with the another person. So I'm going to explain you everything from basic. अगर आप zero भी हैं, तब भी आपको English आना है, बस video अच्छे से देखिए. And also note down this in your book, notebook or anything. So first of all, आपको table दिख रहा है, ये first person, second person, third person. Now suppose यह हमारे एक फर्स्ट पर्सन है. ड्राइंग इतनी अच्छी नहीं है, सो डोंट लुक एट ड्राइंग, जस्ट इट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड. ये हमारा फर्स्ट पर्सन है, ये सेकंड पर्सन है, फर्स्ट पर्सन है, सेकंड पर्सन, एंड ये है थर्ड पर्सन. ओके, 3 पर्सन्स हो गए. अब फर्स्ट पर्सन, जैसे मैं आपके साथ बोल रही हूँ, आई एम फर्स्ट पर्सन, आप सुन रहे हो, यू आर थर्ड पर्सन. एंड अगर हम दोनों मिलके किसी और के बारे में बात कर रहे हैं, वो बंदा हमारा थर्ड पर्सन कहलाएगा. सो बोथ आर टॉकिंग हियर, दे बोथ आर टॉकिंग विद ईच अदर. ओके, ये दोनों, ये फर्स्ट पर्सन हमारा हो गया. ओके, दिस इज फर्स्ट, लेट मी राइट इट ऑन अपसाइड. ओके, दिस इज आवर फर्स्ट पर्सन, दिस इज आवर सेकंड पर्सन, एंड ये दोनों मिलके बातें कर रहे हैं. किसके बारे में? इसके बारे में, थर्ड पर्सन के बारे में. सो ये बोल रहा है, सो ही विल, फॉर एग्जाम्पल, ही इज टॉकिंग विथ हिम, ही इज यूजिंग द सेंटेंस, I am very happy. I
his the first person, he's saying I क्या है हमारा first person, ये second person. Just don't be confused, only remember that. ये हम first person हमारा क्या होता है जो बोलता है, second person क्या होता है जो सुनता है. और जब first और second दोनों मिलके बात करे, दोनों मिलके एक और बंदे, इस बंदे के बारे में बात कर रहे हैं, तो वो होगा हमारा थर्ड पर्सन. सो हियर फर्स्ट पर्सन में आई यूज, आई आता है, वी आता है. आई कब आता है, सिंगुलर हो तब आई यूज करते हैं. एंड आई ये सिंगल है तो ये सिंगल पर्सन है हियर, आई हियर. सो ये यूज करेगा आई इसके बारे में बात कर, नहीं ये यूज करेगा आई टू कन्वर्स विद दिस पर्सन. एंड वी कब यूज करेंगे, व्हेन वी विल यूज वी, जब ये दोनों फर्स्ट, जब ये और ये दोनों मिलके बात करे इस पर्सन के बारे में, ये दोनों मिलके बात करे इस पर्सन के बारे में, तब हम वी यूज करेंगे. जस्ट रिमेम्बर आई हम सिंगुलर के साथ यूज करते हैं एंड वी हम प्लूरल के साथ यूज करते हैं. सेकेंड पर्सन ओके. सेकेंड पर्सन हमेशा क्या आता है, यू आता है. यू मतलब आप, तुम, ये यू हमारा सेकेंड पर्सन के लिए यूज होता है. एंड थर्ड पर्सन ही शी इट हमारा सिंगुलर नाउन के साथ आता है एंड दे प्लूरल के साथ आता है. और हम जो थर्ड पर्सन में नॉट ओनली ही शी इट और दे यूज करेंगे, बट वी कैन यूज द नेम ऑन दैट प्लेस. फॉर एग्जाम्पल, Reena is very beautiful girl. Do you know friends? Reena is very beautiful girl. Here आप second person हो गए, मैं first person, and Reena जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं वो third person हो गई. So इधर हमने she के जगह क्या use कर लिया, third person के जगह name use कर लिया, Reena. Okay, let's take second example. You will be able to understand it easily. Do you know she was the topper of her class and now she is learning English with us. So here first person क्या है, मैं बोल रही हूँ आपके साथ उसके बारे में, class topper के बारे में. So first person मैं हो गई, second person आप सुन रहे हैं, आप हो गए सेकेंड पर्सन, एंड थर्ड पर्सन हम जिसके बारे में बात कर रहे हैं आप और हम मिलके, वो हमारा थर्ड पर्सन हो गया. अब फर्स्ट पर्सन, सेकेंड पर्सन, थर्ड पर्सन के बारे में हमने डिस्कस तो कर लिया, बट इन सब का मीनिंग भी हमें आना चाहिए. ये वर्ड के मीनिंग हमें पता होगे तभी तो हम यूज करेंगे हमारे सेंटेंसेस में. सो दीस आर सम वर्ड्स दैट यू शुड नो मीनिंग ऑफ इट. बेसिक से सिखा रही हूँ फ्रेंड्स. वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए उन लोगों के साथ जिन्हें इंग्लिश सीखना है बट दे आर अनेबल टू लर्न. सो लाइक द वीडियो, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब आवर चैनल. सो ये हमारे कुछ वर्ड्स है जिनके मीनिंग हमें पता होने ही चाहिए. आई क्या है, आई मतलब मैं जो बोल रहा है, मैं बोल रही हूँ. सो आई मतलब मैं. फ्रेंड्स जस्ट रिमेम्बर, इधर तो मैंने आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए ये हिंदी में लिखा है, बट व्हेनेवर यू आर स्पीकिंग, अभी आप बोलेंगे, जस्ट स्पीक इट इन इंग्लिश. आई वी यू लेट इट बी एनी वर्ड, स्पीक इन इंग्लिश. ट्राई टू स्पीक इन इंग्लिश एवरी डे. जस्ट रिमेम्बर दैट जितना आप इंग्लिश में बोलेंगे उतना आपकी स्पीकिंग स्किल इम्प्रूव होगी, इतना आप कॉन्फिडेंट होगे बोलने के लिए. सो लेट्स मूव ऑन, मीन्स लेट्स कंटिन्यू. आई हमारा क्या है, मैं है. वी मतलब हम, आप और मैं, वी आर स्पीकिंग अबाउट हर,
आप और मैं क्या है? हम हैं. वी. यू. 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 मैं फर्स्ट, मैं आई हो गई, आप यू हो गए, सुन रहे हो आप सेकंड पर्सन. यू मतलब तुम. दे. दे. वे सुन रहे हैं. दे आर लिसनिंग. सो दे मीन्स वे. ही और शी. शी इज ब्यूटिफुल. शी इज ब्यूटिफुल. शी वह खूबसूरत है. सो वह. दिस. दिस इज अ कार. दिस इज अ कार. यह कार है. सो यह हो गया. दैट. दैट इज एरोप्लेन. दैट इज एरोप्लेन. वह एरोप्लेन है. सो दैट वह. दिस. दिस. दिस आर चॉकलेट्स. दिस आर चॉकलेट्स. ये चॉकलेट्स है. सो दिस मीन्स यू. ये. दोज आर सम कैंडीज. वे कुछ कैंडीज हैं. सो आई मैं. वी हम. यू तुम. दे वे. ही और शी वह. दिस यह. दैट वह. दिस ये. दोज वे. यू शुड नोट दिस इन योर बुक और एनीथिंग. जस्ट नोट इट डाउन. एंड ये आपको मैं बेसिक से सिखा रही हूँ. सो प्लीज इफ यू वॉन्ट टू रियली लर्न इंग्लिश जस्ट रिमेम्बर इट. रिमेम्बर इट. सो मीन्स ऐसे याद रखिए कि कभी भूले ना. यू विल बी एबल टू स्पीक इन इंग्लिश.